इस चिड़िया का नाम ऑक्स स्पीकर है। इसे जानवरों का काम वाली बाई कहना गलत नहीं होगा, क्योंकि ये दूसरे जानवरों की बॉडी तो ऐसे ही साफ कर देती है और पैसे भी नहीं लेती। ये पक्षी जानवरों के नाक कान से लेकर बॉडी पे जो कीड़े मिलते हैं उन्हें साफ कर देती है। कमाल की बात यह है कि ये जब उनका बॉडी साफ करती है तो वे जानवर भी इन्हें आराम से ये काम करने देते हैं। पर शायद इस मासूम चिड़िया पर भरोसा करके वे बहुत बड़ी गलती करते हैं, क्योंकि इनका दूसरा रूप भी है जो कि बहुत खतरनाक है। अगर इन्हें बॉडी पर कहीं घाव दिख जाए तो उसे खाकर इतना बड़ा कर देती है कि जानवरों की मौत तक हो जाती है। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।